तो हम लोग आज डिस्कस करेंगे बेटा क्या, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स। और हाँ, हम ये तुम्हें बता दें बेटा कि रिस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में मेनली हम लोग दो टाइप के प्रॉब्लम्स पढ़ेंगे। मेनली टू टाइप्स प्रॉब्लम्स पढ़ेंगे। मेनली बेटा टू टाइप्स के प्रॉब्लम्स पढ़ेंगे। जिसमें हम लोग पढ़ेंगे बेटा जिसमें पहला पढ़ेंगे जिसे हम कहते हैं कफ, है ना, कफ पढ़ेंगे। और दूसरा जिसमें हम लोग पढ़ेंगे बेटा अस्थमा। नाम सुना अस्थमा, है ना, जिसमें ब्रोंकस क्या होती है, पतली हो जाती है, आवाज आती है इस तरीके की, है ना। तो ये कफ है, खांसी आती है। ये खांसी यानी कि कफ जो होते हैं बेटा, ये दो तरीके की होती है, मेनली दो तरीके की होती है ना। कुछ कफ ऐसी आती है जिसमें म्यूकस नहीं आता है, उन्हें ड्राई कफ कहते हैं, सूखी खांसी कहते हैं, ड्राई कफ, है ना। और कुछ ऐसी होती हैं जिसमें म्यूकस आता है, कफिंग करने के दौरान म्यूकस भी आता है साथ में, उन्हें हम लोग प्रोडक्टिव कफ कहते हैं बेटा, प्रोडक्टिव कफ कहते हैं, है ना। प्रोडक्टिव कफ वो कफ होते हैं बेटा जिसमें स्प्यूटम या म्यूकस बाहर आते हैं बेटा, स्प्यूटम के तो या म्यूकस है, बाहर आते हैं, स्पिट आउट किया जाता है, उसे हम प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। सुनो बेटा, ड्राई कफ में कुछ ऐसा नहीं होता है, सिंपली इसमें क्या होता है, इरिटेशन होता है। इरिटेशन के चक्कर में क्या होता है बेटा, कफिंग आती है। तो तुम्हें कुछ नहीं करना है ड्राई कफ में। अगर तुम इसका सिंपली तुम इसका फार्मेकोलॉजी देखना चाहते हो तो ड्राई कफ में तुम्हें कुछ नहीं करना बेटा, तुम्हें सिंपली इस इरिटेशन को क्या करना है, स्टॉप करना है। तुम कैसे करोगे, जो ये इरिटेशन सेंटर्स होते हैं या कहते हो तुम कफिंग सेंटर्स, है ना, जो कफिंग सेंटर्स होते हैं बेटा आर प्रेजेंट इन ब्रेन। सो ब्रेन में जाओ और इसके कफिंग सेंटर को क्या कर दो, इनहिबिट। सो वी नीड टू इनहिबिट है ना, कफिंग सेंटर। तो हमें कफिंग सेंटर को क्या करना है, इनहिबिट करना है। अगर हम इसे इनहिबिट कर देंगे तो अपने आप कफिंग क्या हो जाएगी बेटा, रुक जाएगी, इरिटेशन बंद हो जाएगी, है ना। कुछ मेडिसिन होते हैं यानी कुछ ड्रग्स होते हैं बेटा जो यूज करते हैं इस ब्रेन सेंटर को इनहिबिट करने के लिए, कफिंग ब्रेन सेंटर को इनहिबिट करने के लिए। उन ड्रग्स को हम लोग कहते हैं एंटीटसिव। क्या कहते हैं, एंटीटसिव ड्रग्स कहते हैं। सुना बेटा, उन्हें एंटीटसिव ड्रग्स कहते हैं जो कफिंग सेंटर को इनहिबिट करते हैं। इसमें भी कई तरीके की होती है, कुछ होती है बेटा ओपियाइड्स होते हैं, कुछ नॉन ओपियाइड्स होती हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो जिन्हें हम लोग एंटीहिस्टामिनिक्स कहते हैं ना। एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं कौन कौन से ड्रग्स होते हैं, है ना? जैसे कोडीन। ये कोडीन कैसे होते हैं बेटा, कोडीन ओपियाइड्स होते हैं, एडिक्शन कॉज करते हैं ना, थोड़ी सी नशीली होती है, सुला देंगे बेटा, है ना, थोड़ी नींद वगैरह भी आएगी। जैसे फल्कोडीन नाम सुना, ये भी कैसी होती है, एडिक्शन कॉज करती है, क्योंकि ये भी ओपियाइड्स होते हैं, है ना। जैसे नास्केपिन, ये बेटा नॉन ओपियाइड्स होती है, ये हम
सभी में लगभग यूज कर सकते हैं। ये प्रिफरेंस एज वाले को यूज करते हैं, सभी को जल्दी नहीं यूज करते हैं क्योंकि ये ओपियाइड्स होती है ना, एडिक्शन कॉज करती है। डेक्समेथॉर्फिन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन नाम सुना है ना, ये भी नॉन ओपियाइड्स होती है। कुछ जैसे प्रोमेथाजीन, क्लोरोफेनोरामाइंस, ब्रोमोफेनोरामाइंस, ये भी कुछ ऐसी होती हैं जो एंटी हिस्टामिनिक्स ड्रग्स होती हैं बेटा, है ना। ये भी इरिटेशन को ब्रेन सेंटर में जाके कफ सेंटर को क्या करती है, इनहिबिट कर देती है ना। इससे क्या होगा कि तुम्हारी कफ यानी ड्राई कफ ठीक हो जाएगी। लेकिन प्रोडक्टिव कफ में हमें सोचना पड़ता है ना कि प्रोडक्टिव कफ में हम लोग डायरेक्ट कफिंग को नहीं स्टॉप कर सकते हैं ना, क्योंकि म्यूकस को बाहर निकालना जरूरी होता है। तो हम इसे डायरेक्ट नहीं स्टॉप कर सकते, म्यूकस को बाहर निकालना है तो हम लोग इतना कर सकते हैं कि म्यूकस बाहर आसानी से निकल जाए ना। तो टू मेक इजियर कफिंग, तो हम लोग क्या करेंगे, कफिंग को आसान कर देंगे ना, जिससे आसानी से निकल जाए। टू मेक इजियर कफिंग, म्यूकस आसानी से निकल जाए। हम लोग म्यूकस को आसानी से कैसे निकाल सकते हैं, म्यूकस का क्या कर दे, यानी मोशन करवा दे, वहां से निकलवा दे, मोशन करवा दे, काइनेटिक्स करवा दे। तो ऐसे ड्रग्स को हम लोग कहेंगे बेटा म्यूकोकाइनेटिक्स ड्रग्स कहेंगे ना। ऐसे ड्रग्स को क्या कहेंगे, म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स, जो म्यूकस में काइनेटिक्स ले आए, म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स कहेंगे। सुनो बेटा, अब ये म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स में दो तरीके की ड्रग्स आती हैं। कुछ क्या करेंगे, जो म्यूकस होगा इसे पतला कर देंगे जिससे फ्रैक्शन कम हो जाएगा, आसानी से निकल आए, है ना म्यूकस। उन्हें हम लोग कहते हैं एक्सपेक्टोरेंट। उन्हें क्या कहते हैं बेटा, एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं, एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं। और दूसरी कंडीशन, वो आसानी से बाहर आए और टूट के वो बाहर स्पिट आउट हो जाए, यानी कि तोड़ना है म्यूकस का। दूसरा काम क्या, पहला पतला करना, एक्सपेक्टोरेंट ड्रग्स आएंगे, और कुछ होंगे जो स्पिट आउट करना, यानी कि तोड़ के, यानी कि म्यूकस टूट जाए वो बाहर निकल जाए सर, यानी कि म्यूकोलिटिक ड्रग्स। लिटिक का मतलब होता है तोड़ना, तो म्यूकोलिटिक्स का मतलब होगा बेटा म्यूकस को तोड़ना, है ना। ऐसे ड्रग्स को कहेंगे म्यूकोलिटिक ड्रग। सुना, ध्यान देना। तो जो एक्सपेक्टोरेंट आते हैं, एग्जाम्पल जैसे गुआफिनासिन, नाम सुना होगा, गुआफिनासिन, है ना। पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड, ये भी एक्सपेक्टोरेंट होते हैं। बट अमोनियम क्लोराइड, नाम सुनो, अमोनियम क्लोराइड, ये भी एक्सपेक्टोरेंट होते हैं। म्यूकोलिटिक ड्रग्स, म्यूकोलिटिक ड्रग्स में जैसे एम्ब्रोक्सोल, बेटा एम्ब्रोक्सोल नाम सुना होगा, है ना, एम्ब्रोक्सोल। ब्रोमहेक्सिन, नाम सुना, ब्रोमहेक्सिन। ब्रोमोहेक्सिन एक्चुअली कोई प्रो ड्रग्स नहीं होते हैं, ये ड्रग्स एक्ट करते हैं कैसे, एम्ब्रोक्सोल की तरह ही एक्ट करते हैं, क्योंकि इनका जो एक्टिव प्रोडक्ट्स होता है, एक्टिव मेटाबोलाइज्ड जो प्रोडक्ट होता है बेटा, ये एम्ब्रोक्सोल बनता है, और एम्ब्रोक्सोल बनने के बाद ही एक्टिव होते हैं। हालांकि ये अलग आते हैं, ये भी मार्केट्स में अलग मिलते हैं और ये भी अलग मिलते हैं। क्लियर। तो सुना, अगर कफिंग आ रही है तो इसमें से दो तो मिक्स करना पड़ेगा बेटा, है ना, एम्ब्रोक्सोल या गुआफिनासिन, ये बेहतर होगा ताकि आसानी से लिटिक हो सके म्यूकस का और आसानी से बाहर निकल सके, यानी कि फ्रैक्शन कम हो जाए। बोलो, है ना? लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, जैसे दादा लोग ऐसे होते हैं बेटा, उनमें क्या होती है कि जब म्यूकस आते हैं बाहर तो यानी रिस्पायरेशन बराबर नहीं होता है, ब्रोंकस पतली होती है ना, सांस फूलते हैं, तो उसमें मुझे जरूरत पड़ती है कि उसकी जो ब्रोंकस है उनको भी क्या कर दिया जाए, डायलेट कर दिया जाए। तो हम लोग यूज कर सकते हैं उसके साथ में, इनके साथ में भी यूज करेंगे बेटा, जिन्हें हम कहेंगे ब्रोंको डायलेटर्स।
तुम्हें पता है कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम्स क्या करते हैं? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम्स वो सारे काम करते हैं जो इमरजेंसी में काम होते हैं, है ना। जैसे इमरजेंसी में कोई इमरजेंसी हो तो पीपल डायलेट हो जाती है, हमें देखने में आसानी होती है ना। बोलो, मुझे एक्टिव होना पड़ेगा, है ना, तो स्टमक की फंक्शनिंग बढ़ा देती है। सांस लेना पड़ेगा जल्दी जल्दी, तो कहीं ऐसे ना हो सांस फूलने लगे, ब्रांकस क्या हो जाती है, डायलेट हो जाती है ना। तो जितने भी सिंपैथेटिक्स होते हैं बेटा, उसके काम को एक्टिवेट कौन करते हैं, बीटा चैनल्स, है ना, बीटा चैनल्स। तो जो बीटा चैनल्स वाले होते हैं उन्हें हम क्या करते हैं, जो बीटा ड्रग्स होते हैं बेटा, उन ड्रग्स को क्या करते हैं, उन्हीं के साथ में ड्रग्स को एक्ट करते हैं कि उनको सपोर्ट करे, मतलब बीटा एगोनिस्टिक ड्रग्स चलाते हैं, है ना। बीटा एगोनिस्टिक ड्रग्स कौन कौन से होते हैं बेटा, थोड़ी देर के लिए अगर अस्थमा को मिटा दूं, यहां से इसकी दुनिया से हटा दूं, हम कहें कि अस्थमा आप अपनी दुनिया से हट जाए, तुम्हारा यहाँ कोई काम नहीं है ना? तो हम लोग यूज करेंगे साथ में ब्रांको डायलेटर्स, इसे हम लोग कहते हैं बेटा ब्रांको डायलेटर। ब्रांको डायलेटर में कुछ ड्रग्स यूज करने वाले बेटा, जैसे सल्ब्यूटामॉल, नाम सुना, सल्ब्यूटामॉल, टर्बिटालिन, नाम सुनो, टर्बिटालिन, सुनो बेटा। यानी बेहतर ड्रग्स तो ये होंगे बेटा जिसमें सल्ब्यूटामॉल्स हो, एम्ब्रोक्सल हो, ग्वेनफिनासिन हो, है ना, ग्वेनफिनासिन हो, इसमें बेहतर है प्रोडक्टिव के लिए ना। सांस भी नहीं फूलेगी, एम्ब्रोक्सल होगा, म्यूकोलिटिक आसानी से होगी, एक्सपेक्टोरेंट होगा, यानी कि फ्रिक्शन भी कम हो जाएगा, आसानी से बाहर निकल जाएगी, या जिसमें अमोनियम क्लोराइड मिक्स हो, जैसे कुछ मार्केट में जैसे अवेलेबल्स होती है, तुमने पढ़ा होगा बेटा, यहाँ पे जैसे एस्कोरिल, नाम सुना, एस्कोरिल प्रोडक्ट बहुत यानी कि फेमस सिरप होती है बेटा, सिरप होती है, फेमस सिरप होती है एस्कोरिल। इसमें आते हैं बेटा डी, एस्कोरिल डी भी आता है, एस्कोरिल एल भी आता है, एलएस भी आता है, डीएस भी आता है, ऐसे बहुत सारे आते हैं, है ना। कोड स्टार पड़ा हुआ, है ना, सुनो, कोड स्टार में कोडिंग्स होते हैं जो ड्राई कफ के लिए होते हैं। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स यानी कि डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स यहाँ आते हैं बेटा, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स यहाँ आते हैं, जो डी का मतलब होता है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स, वो क्या करेंगे, ड्राई कफ, डी फॉर ड्राई कफ, डी फॉर डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स इस्तेमाल होंगे। यहाँ पे बेटा ल्यूबोसल्ब्यूटामॉल्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ब्रांको डायलेटर्स करते हैं। इनके साथ साथ में हम लोग देते हैं क्या, एम्ब्रोक्सल, उसमें एम्ब्रोक्सल का भी कंटेंट होता है, ध्यान से देना है, देखना एस्कोरिल्स में, है ना, एस्कोरिल एलएस या एस्कोरिल डी प्लस भी आते हैं, है ना। तो ये सारे कंटेंट्स तुम्हें वहां मिल जाएंगे बेटा। कुछ एक बेहतर दवा भी हम तुम्हें बता दें, जैसे ग्रिलिंगटस, नाम सुना, ग्रिलिंगटस, है ना, गूगल पे सर्च करना मिल जाएगा बेटा, ये भी सिरप होता है, इसमें बहुत सारे कंटेंट होते हैं, ग्वेनफिनासिन्स भी होते हैं, अमोनियम क्लोराइड्स भी होते हैं, है ना, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन्स भी होते हैं। तो वो देखना, ये ड्राई कफ के लिए बेहतर होता है ना। इसमें भी 2-3 तरीके की आती है, ग्रेगेंटस बीएम आता है, ग्रेगेंटस सिंपल सादा भी आता है। ठीक है, तो फिर बाद में मिलते हैं, ओके।